अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो सर हम बर्ड मार्केट में आए हैं। तो ये भाई की दुकान है, कोनल वाली दुकान है इनकी। ये बर्ड मार्केट में जंगसार एंटर होते हैं, जैसे कि हमने आपको बताया ये रास्ता है। तो कोनल वाली इनकी दुकान है। तो आज इनके पास ये चकोर माशाल्लाह से काफी मौजूद है। तो ये इसके बाद इनके पास वैरायटी आई है, ये वाइट चकोर है। वाइट और ब्लैक में भी इनके पास मौजूद है। तो काफी पीस मौजूद है, तो उम्मीद करते हैं रेट भी इनके मुनासिब होंगे। तो बाकी इनसे मजीद पूछते हैं इनके ये चकोर्स के मतलब। तो ऊपर जैसे कि आप देख रहे हैं ये पिजन पड़े हैं माशाल्लाह से, ब्राउन कलर में है। तो काफी नायाब से हैं। तो बाकी कुछ इनके पास पैरट्स मौजूद हैं। तो ये केजीज वगैरह भी मौजूद हैं इनके पास। तो जैसे कि आपको दिखा रहे हैं, तो हम इनसे भाई से मजीद लेते हैं रेट्स वगैरह। ये ज्यादातर चकोर वगैरह जंगली चकोर होते हैं, या फिर तितर वगैरह की लड़ाई के लोगों ने ये केज इस्तेमाल करते हैं। तो भाई से मजीद पूछते हैं कि इनका क्या रोल बता रहे हैं, ईद के बाद क्या प्राइस है इनकी। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा भाई, देखने वाले हमारे दोस्तों को बताएं कि आपके पास ये चकोर आए हैं, इसके बाद ये नया ये आपके पास माल आया है अभी। तो आप इनकी क्या डिमांड कर रहे हैं, कोई प्यार मोहब्बत करके इतना मुनासिब करेगा आपने सामने? मुनासिब बिल्कुल 3,000 का है वाइट, 3,000 का पूरा वाइट। तो ये अडल्ट है कि अडल्ट? बड़े पीस है, अंडे दे रहे हैं मतलब। तो काफी आपके पास जैसे कि भाई देख रहे हैं आप, 4 बाई 6 पीस भाई के पास मौजूद है। ये सारे मेल फीमेल पे। तो बाकी आपके पास ये मौजूद है, नीचे ब्लैक में भी चकोर मौजूद है चीने से। हाँ जी, ये आपको जोड़ा मिलेगा 2500 का। 2500 का। तो इनमें कुछ छोटे भी हैं, चिक्स वगैरह भी इनके? ये अभी नहीं आए, ये पट्टे हैं इस टाइम, अडल्ट पीस ये भरे हैं, मतलब ये भी अंडे दे रहे हैं, ब्रीडर पेयर नहीं, ब्रीडर पेयर। तो बाकी इनका ये कितने अंडे दे देते हैं कोई? ये 10 में 12 में 15 भी काट देते हैं। तो ये आपके पास ऊपर मौजूद है ये पिजन ब्राउन कलर में। तो इसकी ब्रीड का क्या नाम है, पहले हमारे दोस्तों को ये बताएं आप। ये इसमें क्रॉस में जोड़ा है, डैनिश है, एक किंग है, इसके साथ लगा हुआ है, क्रॉस में लगाया हुआ है। तो इसकी क्या पेयर की प्राइस? इस पेयर की आपको 15 की प्राइस लगा। तो ये जो ऊपर पेयर मौजूद है, ये मुफ्ती के अंदर जोड़ा है। इसकी क्या ये भी पेयर है, 1500 का पेयर मिल जाएगा आपको। हाँ, ये लखों का मौजूद है आपके पास। ये इसी के प्राइस बता रहे हैं 10,000 रुपए का जोड़ा। तो मतलब ये सारे जितने आपके पास दुकान में मौजूद है तकरीबन ये डर्ट पीस ही है, दो पीस से रेट भी बिल्कुल मुनासिब। तो ये ब्रीडिंग कर रहे हैं, सीजन है वैसे ब्रीडिंग का। ये जैसे कि आज सर्दी का मौसम है, तो ये लव बर्ड्स है, ये लव बर्ड है। तो इनको सर्दी लग रही है जैसे का, मैं कैसे आज मौसम है ना। तो इनकी क्या आप डिमांड कर रहे हैं, इस पेड़ की? येलो वाले पेड़ की क्या? येलो पेड़ आपको 2500 का मिलेगा। 2500 का। ये भी मतलब इनका पेड़ लगाने की देर है, मतलब ये अंडे देंगे। ना अच्छा, ये आपकी दुकान में एक छोटा सा पीस है, पीस ये बाजार है ना, बाजार में तो होते हैं आपको पता है इसकी। अच्छा, मैंने कहा शायद आप सेल कर रहे हैं। ये जंग बाजार है, जंग बाजार की होना चाहिए। अच्छा, तो आप बताएं अब हमें डायमंड डब है। हाँ, डायमंड डब है ये। सही। इसकी क्या प्राइस है? आपको पेयर मिल जाएगा 800 का। 800 का। ये भी डेड पेयर है, अडल्ट पेयर है ये भी। तो आपने जो इनका वो नहीं लगाया, बुक्स वगैरह नहीं लगाया? हमारे पास तो सेल, हाँ सेल हो जाते हैं 1-2 दिन में सारे। हाँ, ये छोटे जावा फ्रिंच है, ये फ्रिंच अभी काफी सेल हो गए, थोड़े से पीस रह गए। ये आप फ्रिंच और जावा में भी फर्क है? हाँ, जावा बड़ा है। प्राइस कितनी? जावा की क्या प्राइस थी? जावा जो पेयर है ना, वो आपको मिलेगा कम से कम 6-7 हजार का है। तो ये फ्रिंच जब आपके पास ये आपको पेयर मिल जाएगा 500 का। 500 का, सही। तो नीचे आपके पास ये ऑस्ट्रेलियन में मौजूद है, जैसे कि हर दुकान में ऑस्ट्रेलियन तोता मौजूद होता है, दुकान की ओनर की है। तो ये भी इनके में काफी म्यूटेशन में मौजूद है, काफी कलर है आपके पास? काफी कलर है, अभी और आने हैं 1-2 दिन में, ज्यादा माल आएगा 1-2 दिन में ज्यादा। और इसकी क्या पेयर की प्राइसिंग है? हर दुकान में हर एक अपना अपना रेट है। आप बता दें इसका? 600 रुपए का पेयर है। 600 रुपए का पेयर।
अच्छा, ये आपके पास वैसे तो वो हैबिट होते हैं काफी, आज एक ही मौजूद है। आज सेल हो गया, ये ज्यादा पे होते हैं। एक कस्टमर आया वो भी ले गया। अच्छा, वो व्हाइट पेयर आप कितने में सेल करते हैं? अडल्ट पेयर जो होता है, अडल्ट 200 का पेड़ है, 1000 रुपए का। रेड आइज में रेड 1000 का पेयर दे देंगे। तो जैसा ये मौजूद है बच्चा पट्टा का, 500 का मिलेगा पीस। 500 का पीस है। सही। तो बाकी काफी दोस्तों ने पूछा है कि ये केजी के मुतालिक आपके पास बड़े के तो नहीं मौजूद? हमारे पास अभी केज है, कबूतरों को केज है। ये देसी कबूतर रखते हैं लोग इनमें। हाँ, वो भी होता है, वो जिप कहते हैं। सही। वो कितना केज पड़े हैं ऊपर। सही, कितना है? सही। तो इनकी क्या डिमांड, क्या प्राइस है? ये आपको ये वाला मिलेगा भाई आपको 1200 का। ये प्लास्टिक में? नहीं, ये लोहे की तार में। लोहे की तार ऊपर प्लास्टिक लगाया हुआ है। ये 1200 का है, ये 800 का है, ये बांस का बना हुआ है, ये 1000 रुपए का मिलेगा आपको। सही। वो आपको मिलेगा 900 रुपए का। उसके साथ बड़ा 500 रुपए का होने वाला। तो बाकी दाने भी आपके पास मौजूद हैं काफी। हाँ, तो सूरजमुखी का काफी हिसाब आ रहा है। सूरजमुखी हमारे पास 300 रुपए किलो है। 300 रुपए किलो? तो ये चूहा कीड़ा आपका आ गया दुकान में, लगता है आपने पाला हुआ है। ये ऐसी आती जाती रहती है, ये रौनक है। ये आने जाने वाली हाँ, चीज ये है। लग करके इन्होंने भी यहीं से खाना है। अच्छा, ये ब्लैक मास्क में आपके पास मौजूद है? ब्लैक कलर के मौजूद है? वो वायलेट में बना हुआ है, वो क्रास में वो पीस बना हुआ है। अच्छा, क्लास के प्राइस कम होती है? क्रास में इमिटेशन बनाई हुई है, और 2-3 कलर में बना हुआ वो पीस। क्या प्राइस है इसकी? वो आपको पीस मिलेगा 1500 का। तो कितने मिनट? अच्छा दोस्तों, ये हमने आपको भाई के लेके दिया है इनकी दुकान का व्यू। ये कोने वाली दुकान है जैसे कि हमने आपको बताया है। तो इनका नंबर भी आपको मजीद ले देते हैं। तो किसी भाई को ये चकोर जैसे कि चाहिए हो, काफी प्यारी इनके पास मौजूद है। तो रेट भी मुनासिब है, तो आप इनसे रब्ता कर सकते हैं। बाकी इनका नंबर ले देते हैं। तो अपना नंबर बता दें किसी दोस्त से। 0324 कार्गो की सहूलत मौजूद है किसी दोस्त? तो अपनी दुकान का नाम क्या है, किस नाम से? मदनी पिंडा होगा। मदनी पिंडा हाउस। तो दोस्तों, ये आपको सारा व्यू ले दिया भाई की दुकान का। तो किसी दोस्त ने अगर कोई पिंडा, कोई कबूतर भी तोता लेना तो भाई से रब्ता कर सकते हैं। इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो में, उस वक्त तक अल्लाह हाफिज़।